सीढ़ी का शटरिंग और स्टेजिंग करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है। इसमें बड़े बड़े महारथी फेल कर जाते हैं। तो जब भी कभी आप अपने घर के लिए, चाहे कहीं आप दूसरा कहीं प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं, जब भी बात करते हैं सीढ़ी का स्टेजिंग कैसे करना, उसका शटरिंग कैसे करना है, फिर वो तो हो गया, बार बाइंडिंग भी हो गया, लेकिन अब उसमें स्टेप कैसे निकालना, सब कुछ डिपेंड करता है। आप जब उसका फ्लाइट लगाएंगे, लैंडिंग लगाएंगे, उसी समय अगर उसको थोड़ा सा आगे पीछे कर दिए तो आपका स्टेप नहीं निकलेगा। अगर निकल भी गया तो कहीं पे फ्लाइट पतला रहेगा, कहीं मोटा रहेगा, और स्टेप राइजर और थ्रेड जो है कहीं छोटा रहेगा, कहीं बड़ा रहेगा। तो हम आपको एक इजी तरीके से लेके चलते हैं, जिससे कि इसमें अगर इस चीज़ का अगर बारीकी से अगर आप पहले ध्यान रखेंगे तो आप सीढ़ी अच्छा से बना लेंगे। तो मेरा टॉपिक आज का वही है, स्टेजिंग एंड शटरिंग प्रोसीजर ऑफ स्टेयरकेस कैसे करेंगे। और आपको जैसे कि मेरा सीरीज चल रहा है हाउस कंस्ट्रक्शन स्टेप को लेकर के, जिसमें हाउस कंस्ट्रक्शन स्टेप का ये 26वां पार्ट है। इससे पहले वाला पार्ट मैंने बना चुका है। अगर आपको देखना है तो आप डायरेक्ट मेरे प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ से आपको लिंक, मतलब सारा वीडियो आपको मिल जाएगा। और प्लेलिस्ट में मेरा फोल्डर का नाम है हाउस कंस्ट्रक्शन स्टेप, ठीक है, सारा पार्ट। तो आज हम बता रहे हैं आपको भाई सीढ़ी कैसे बनाएंगे। तो सीढ़ी बनाने के लिए सबसे पहले क्या होता है कि हम लोग स्टेजिंग और शटरिंग करते हैं, और सब कुछ डिपेंड करता है उसी पे। तो स्टेजिंग शटरिंग की बात करें तो अगर हम इसका सेक्शन एक लेंगे तो कुछ इस तरह से मुझे दिखेगा, ऐसे रहेगा, और ये ऐसे जा कर के ऐसे। हम यहाँ पे स्टेप भी बना लेते हैं, तो स्टेप बना लेते हैं, जिससे क्या है कि टोटल 10 है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ठीक है, 10वां में चढ़ गया ये। अब प्रॉब्लम क्या होता है कि जिस हिसाब से अगर हम स्टेयरकेस का लैंडिंग हम लोग 3 फीट लेते हैं, 3 फीट, और ये भी लैंडिंग यहाँ का जो ट्रेड है वो इंक्लूड रहता है लैंडिंग के साथ। तो लैंडिंग यहाँ 3 फीट है। तो नॉर्मली लोग क्या करते हैं, तो सबसे पहले क्या करेगा, मिस्टेक कहाँ होता है कि ये जो है इसको 3 फीट ले लेता है, और इसको 3 फीट अगर ले लिए यहाँ से, तो अब क्या होगा, ये यहाँ आ गया, उसके हिसाब से ये स्टेप आपका मिलेगा नहीं, तो उसी को निकालना। तो अब क्या करना है कि सबसे पहला स्टेप आता है ब्रिक वर्क। सबसे पहले ब्रिक वर्क करेंगे। जिस जगह पे आप सीढ़ी बनाना चाह रहे हैं, वहाँ पे जिस साइड में फ्लाइट का स्टेयरकेस का रेस्ट आएगा, वहाँ पे आप स्लोप में ब्रिक वर्क कर दीजिए, सबसे सिंपल तरीका। और जहाँ लैंडिंग रेस्ट कर रहा है, तो फर्स्ट मिड लैंडिंग जो रेस्ट करेगा, फर्स्ट मिड लैंडिंग, तो वो आपका लगभग करता है 5 फीट पे। वो डिपेंड, जितना बिल्डिंग आपका हाइट है, तो वहाँ भी आपको 5 फीट तक ही ब्रिक वर्क करना है। इस चीज़ का ध्यान रखना, क्योंकि वहाँ पे आपको लैंडिंग रेस्ट करना है। तो जब ये हो जाएगा, ब्रिक वर्क के बाद आता है इसका स्टेजिंग और शटरिंग की। सबसे पहले बात करते हैं स्टेजिंग की। तो हम लोग जो स्टेजिंग करेंगे फ्लाइट का, तो हम ये 3 फीट हो गया, और तो ये भी आपका 3 फीट से कहीं ज़्यादा होगा। आप जिस हिसाब से फ्लाइट का थिकनेस रखिएगा, अगर फ्लाइट का थिकनेस अगर आप 6 इंची देते हैं, प्लस यहाँ पे राइजर आपका ये रहेगा, ये भी आपका 6 इंची, और ये जो रहेगा आपका 10 इंची रहेगा, तो उस हिसाब से आप यहाँ से तो 3 फीट रहेगा, लेकिन ये थोड़ा आगे से जाएगा, ये होना चाहिए, क्योंकि ये आपका ये भी तो थिकनेस भी तो इंक्लूड हो रहा है ना फ्लाइट का। यहाँ पे मैं आपको अलग अलग कर देता हूँ, जिससे कि आप क्लियर हो जाएंगे। ये देखिए, ये हो गया ऊपर का स्टेप सबका, और ये हो गया फ्लाइट का। फ्लाइट का थिकनेस कुछ आपका 6 इंची। तो इसके हिसाब फ्लाइट के ऊपर ही, और रेनफोर्समेंट तो यही बांधते हैं हम लोग। तो अब इसका सपोर्ट कैसे कैसे देना,
ये मेरा फ्लोर हो गया, तो यहीं पे सपोर्ट देना। स्टेजिंग करेंगे पहले इसका सारा का। तो स्टेजिंग करने के बाद, स्टेजिंग जिस हिसाब से उस हिसाब से आपको चाहे जिससे भी स्टेजिंग की चीज, चाहे वो आपका MS का पाइप हो, चाहे बांस हो, चाहे बल्ली हो, पहले फ्लाइट का और लैंडिंग का स्टेजिंग कर देना। तो आप एज पर ड्राइंग के हिसाब से ये आपका 3 फीट से कम ही होगा, लगभग 2 फीट 6 इंची लगभग आसपास। उसके हिसाब से आपको इसको बनाना। लेकिन ऊपर का आपका 3 फीट रहेगा। अगर आप 3 फीट का लेके चल रहे हैं, ये अगर आप 3 फीट लेके चल रहे हैं और ये भी अगर आप 3 फीट लेके चल रहे हैं, उसके हिसाब से नीचे का जो हम लोग सपोर्ट देंगे, स्टेजिंग करेंगे, वो कम रहेगा। और ये थोड़ा सा आपका 3 फीट से 4 इंची 5 इंची या ज़्यादा रहेगा। आप ड्राइंग में देख लीजिएगा, तो मैं यहाँ पर लमसम आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ कहाँ बारीकी से ध्यान देना उसको देखिएगा। ये हो गया, तो यहाँ से यहाँ मिला लेंगे, ठीक है। तो और ये यहाँ से यहाँ हो गया, और उसके बाद आप ये जितना डिस्टेंस आपके ड्राइंग में है वो आ रहा है कि नहीं आ रहा, वो चेक कर लीजिएगा। क्लियर है। तो अब अगर हम बात करते हैं, स्टेजिंग हो गया आपका। अब इस पे आप चाहे प्लाई, चाहे आप MS का सीट रख सकते हैं। तो वो रखने के बाद उसके बाद आता है बार बाइंडिंग। तो मेरा यहाँ पर क्या हो गया, फ्लाइट और लैंडिंग का मैंने कर दिया। अब आएगा बार बाइंडिंग का। एज पर ड्राइंग के हिसाब से इसमें जो रेनफोर्समेंट दिया हुआ है वो आप बांध दीजिए। मैं तुम्हें ये स्टेयरकेस में क्या रेनफोर्समेंट डालना चाहिए, मैंने बहुत सारा वीडियो बना दिया, आप वहाँ से भी देख सकते हैं, आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। बार बाइंडिंग कर देंगे। बार बाइंडिंग करेंगे तो फिर इसके दोनों साइड सपोर्ट मारेंगे, इधर से भी इधर से, क्योंकि एक बार में आप ओनली इतना ही कास्टिंग कर सकते हैं, बस उतना नहीं, ये स्टेप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये जब कास्टिंग हो जाएगा ये पूरा आपका, तब जाकर के ऊपर चढ़ने का आप बनाएंगे, ठीक है। अब बात आए क्या, साइड शटरिंग। तो इसका ये जो साइड शटरिंग है यहाँ से, क्योंकि यहाँ जो कंक्रीट भरेंगे बाहर ना चला जाए, तो साइड शटरिंग आप कर देंगे। ये वाला साइड शटरिंग कर देंगे। साइड शटरिंग करते समय आप ध्यान रखें कि दोनों तरह सपोर्ट, दोनों साइड सपोर्ट जरूर दीजिए, क्योंकि जब कंक्रीट डालेंगे तो वो साइड शटरिंग भागे नहीं, ठीक है। साइड शटरिंग जब डाल देंगे, अब बात आता है स्टेप का फिक्सिंग। तो स्टेप जो बनेगा, कंक्रीट उसमें डालेंगे फिर नीचे आएगा, तो स्टेप का हर एक, ये हमें ये लगेगा, ये वाला, ये स्टेप का साइड सपोर्ट, ये स्टेप फिक्सिंग करना। इसमें भी आप सपोर्ट सब देते रहिए साइड साइड से, और इसको ऐसे करके सपोर्ट अच्छी तरीके से सपोर्ट होना चाहिए। साइड सपोर्ट आप दे दिए, तो साइड सपोर्ट होने के बाद आपका ये एरिया रेडी हो गया स्टेयरकेस का। तो ये एक प्रोसेस है, और हमेशा अब जो मैं इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें बताया, क्या क्या ध्यान रखना है, वो सब चीज़ का आप अगर ध्यान रख के चलते हैं तो कोई भी तरह का आपको परेशानी नहीं। यहाँ पे आप इस डायमेंशन पे मत चलिए, आपके ड्राइंग में जो दिया हुआ है उस डायमेंशन पे जाइएगा, क्योंकि उसमें कुछ चेंज भी हो सकता है। आप वहाँ की जो स्टेयरकेस का जो अलग से ड्राइंग आया होगा उसको देख कर बनाइएगा। तो ये मैं एक अप्रोक्स आपको डायमेंशन बताया, तो ऐसे ही चलना है, ठीक है दोस्तों। और बारीकी से ध्यान रखना है कि भाई कैसे करना है, कैसे कैसे शटरिंग करना है। और कास्टिंग के समय में इसका एक और पार्ट बनाऊंगा कि जिसमें अगर कास्टिंग के समय में क्या क्या सावधानी बरतना है, क्योंकि आप यहाँ पे कंक्रीट डालेंगे ना, तो ये क्या होगा कि इधर बह जाएगा, ये पूरा ऐसे करके बहते जाएगा। अब उसमें क्या प्रिकॉशन लेना है, एक ये हो गया। अगर वाइब्रेटर में मारेंगे तो और वो भागने लगेगा, और फिर ज़्यादा, तो क्या क्या प्रिकॉशन ले सकते हैं वो मेरा नेक्स्ट वीडियो आएगा, आप वहाँ देख करके आपको क्लियर हो जाएगा। तो अगर ये वीडियो अगर आपको पसंद आया, ज़रूर उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और ख़ास करके हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ना, तो उसके बगल में एक बेल आइकन बन जाएगा, उसको भी क्लिक कर दीजिएगा। उससे बेनिफिट क्या है कि आपका दोस्त सिविल इंजीनियर दीपक कुमार जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करेगा तो सबसे पहले आपके नोटिफिकेशन में शो करेगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।